तो गाइस आज के दिवाली के बिगेस्ट डैश पार्ट 3 में गाइस हम लोग लेके आए ढेर सारे अनोखे और नए नए पटाखे, जैसे कि गाइस ये हैं स्पिनर, गाइस सिल्वर फाउंटेन, इसके बाद गाइस क्लस्टर है जो कि एंग्री बर्ड्स का गाइस ट्विन स्पिन है, ट्राई कलर फाउंटेन है गाइस, इसके बाद गाइस सन ड्रॉप है, सन ड्रॉप के बाद गाइस ये लेजर शो हैं, सुपर 5 हैं, मैजिक विप हैं, कॉर्नेशन का ट्विंकल स्टार है, फिर गाइस मुर्गा है, ड्रैगन व्हील है गाइस, उसके बाद मैजिक विप है गाइस, उसके बाद है गाइस आपके सामने चुनमुन का फ्लावर पॉट है गाइस, और गाइस ढेर सारे का सारा नया स्टैश है हमारा, और हम इसे गाइस स्लोली एक के बाद एक टेस्ट करके दिखाने वाले हैं आपको। तो गाइस मिलते हैं इन सभी के टेस्टिंग वाली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद जय भारत।